गाइस आज है हमारे पास हीरा 3 प्रो टावर स्पीकर जो कि बेस के मामले में नंबर 1 टावर स्पीकर्स माने जाते हैं। तो गाइस आज की वीडियो में जो हम इनका बेस टेस्ट और अच्छे से इसका साउंड टेस्ट करने वाले हैं। तो गाइस इसका फुल डिटेल में आपको साउंड टेस्ट देने वाले हैं, तो वीडियो के लास्ट तक बने रहना, आपको काफ़ी वीडियो में मज़ा आने वाला है। तो चलिए ज़्यादा टाइम ख़राब ना करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस सबसे पहले तो हम इसकी ओवरऑल लुक देख लेते हैं और इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है वो देख लेते हैं, उसके बाद जो वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो गाइज़ आपने इसकी ओवरऑल लुक तो देख ही ली होगी। तो गाइज़ चलिए अब हम बात करते हैं कि इसके अंदर क्या-क्या कंपोनेंट्स यूज़ किए गए हैं, जिनकी वजह से हमें एकदम क्रिस्टल क्लियर साउंड क्वालिटी जो है देखने को मिलती है। तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं अपने मेन यूनिट की। तो गाइज़ इसके अंदर सबसे ऊपर लगी हुई है हमारी 6 इंची की मिड रेंज, जो कि हमारे वोकल्स के लिए यूज़ की गई है। तो गाइज़ इसकी वजह से हमारे वोकल्स सुनाई देते हैं अच्छे से एकदम। और उसके जस्ट नीचे लगा हुआ हमारा 4 इंची का ट्विटर, जो कि हमारे ट्रैवल के लिए यूज़ किया गया है। तो उसके जस्ट नीचे लगा हुआ है हमारा पैनल, जो जिसमें कि ब्लूटूथ वगैरह ऑक्स सारा सिस्टम जो है इनबिल्ड है। तो उसके गाइस नीचे है हमारा एयर पास होल, जिसमें से हमारा बेस जो है प्रोड्यूस होता है। तो गाइस ये तो था हमारा मेन यूनिट। तो गाइस अगर हम बात करें हमारे दूसरे यूनिट की, तो गाइस ये भी जो है सेम इसी तरह बना हुआ है, लेकिन गाइस इसमें जो हमारा ब्लूटूथ पैनल वगैरह जो सिस्टम है गाइस वो नहीं है। तो गाइस ये कुछ नॉर्मल सा ही है। तो गाइस चलिए देखते हैं इसकी साइड में। तो गाइस साइड में हमको मिल जाता है एक हैंडल, जिसकी मदद से हम जो इसको उठा सकते हैं, इधर-उधर कर सकते हैं। और गाइस उसके जस्ट नीचे जो है हमको देखने को मिल जाता है एक 10 इंची का बूफर, जो कि 120 मैग्नेट के अंदर है। और गाइस इसमें जो है इसे 2 लगाए गए हैं। तो गाइस जो नीचे वाला है वो भी सेम ही है। और गाइस हमारे एक यूनिट में इसी तरह 2 बूफर का जो है यूज़ किया गया है बेस के लिए। चलिए देखते हैं हम इसकी पीछे की साइड में। तो गाइस पीछे की साइड में नॉर्मल हमको एक कनेक्ट करने के लिए एक वायर दिया जाता है, जो कि हमारे मेन यूनिट में जो है कनेक्ट होता है यहाँ पर। आप देख सकते हैं ये जो हमने पहले से कनेक्ट कर रखा है। चलिए देखते हैं दूसरे यूनिट की साइड। और गाइस इसके अंदर भी जो है आपको सेम उसी तरह जो है एक हैंडल दिया जाता है। और उसके नीचे गाइस हमारे वूफर लगे हुए हैं, जो कि गाइस सेम वैल्यू के ही हैं, 10 इंची के 120 मैग्नेट के अंदर। और नीचे भी जो है लगा हुआ है। और देखते हैं इसके पीछे की साइड। तो चलिए मैं इसको इधर कर देता हूँ। गाइस इसके पीछे साइड जो है हमारे सारे कंट्रोल्स जो है वो दे रखे हैं। सबसे पहले आता है हमारा वॉल्यूम, जिससे हम वॉल्यूम एडजस्ट करते हैं। उसके बाद आता है हमारा ट्रेवल, बेस, और उसके साइड में गाइस हमारा रिपीट। और गाइस उसके बाद है माइक का वॉल्यूम। गाइस इसमें जो है हम आराम से 2 माइक यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद है हमारा यहाँ पर ऑक्स के लिए इनपुट, और नीचे दिया गया है हमारा एफएम एंटीना वायर। तो गाइस ये थे इसके कुछ कंट्रोल्स, जो कि मैंने आपको जिनके बारे में बता दिया है। और गाइस चलिए अब बात करते हैं नीचे। तो यहाँ पर हमको एक स्पीकर आउटपुट का सॉकेट दिया जाता है, जिसमें जो हमारा दूसरा यूनिट जो है वो कनेक्ट करते हैं हम। तो गाइस इसमें जो है आप प्लस माइनस का जो ध्यान रखें। उसके बाद लगा हुआ हमारा बैक पैनल, जिसके ऊपर हमको जो है एक ऑन ऑफ स्विच दिया जाता है। और इसके जस्ट साइड में जो हमारी एक पावर केबल है, जो कि हमारे बोर्ड में जो है हमने कनेक्ट कर रखी है इसको पावर देने के लिए। तो गाइस ये कुछ इस प्रकार से जो हमारा सिस्टम था, जिसके बारे में मैंने आपको पूरी डिटेल में जो है बता दिया है। चलिए जल्दी से अब जो है हम इनका साउंड टेस्ट करते हैं।
तो गाइस चलिए करते हैं इसका साउंड टेस्ट, लेकिन गाइस उससे पहले जो हम इसके साइड की जो ग्रिल लगी है इसको हटा देते हैं, ताकि आपको जो स्पीकर के पंच का पता चल सके और इसके जो बेस का पता जो आपको चल सके। चलिए जल्दी से इनको हम हटा देते हैं। तो गाइस हमने एक स्पीकर की ग्रिल हटा दी है, तो चलिए दूसरे की हटाते हैं इसकी। तो गाइस मैंने जो है दोनों की ग्रिल जो है हटा दी है, तो चलिए अब जो है आपको इसका साउंड टेस्ट करवाने वाले हैं। लेकिन गाइस उससे पहले जो मैं इनको थोड़ा सा घुमा देता हूं, ताकि आपको जो है बेस की क्वालिटी का अच्छे से पता चल सके। तो गाइस मैंने जो है इनको कुछ इस तरह से रख लिया है, ताकि जो है हमारा जो बेस है वो हमको प्रॉपर सुनाई दे पाए। तो चलिए अब जल्दी से जो है हम इसका साउंड टेस्ट करते हैं। तो गाइस चलिए जल्दी से करते हैं इसको पावर ऑन। तो गाइस यहाँ पर हमारे स्विच से जो इसको पावर ऑन करेंगे और जल्दी से इसको जो करते हैं अपने फ़ोन से कनेक्ट। तो चलिए यहाँ पर है हमारा फ़ोन, तो चलिए इसको ब्लूटूथ से कनेक्ट कर लेते हैं। गाइस उससे पहले जो आप अपने हेडफोन्स लगा लीजिए, जिससे कि आपको क्वालिटी का पता चल सके। तो गाइस ये कनेक्ट हो चुका है, तो चलिए एक नॉन कॉपीराइट सॉन्ग प्ले करते हैं। गाइस बहुत ही ज़बरदस्त साउंड है गाइस। गाइस आप इसकी बेस क्वालिटी देखिए गाइस, बहुत ही ज़बरदस्त बेस क्वालिटी है। Space. गाइस आपने इनकी साउंड क्वालिटी जो है सुन ही ली होगी। तो गाइस ये प्रोडक्ट आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। और गाइस अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करना।
तो गाइज़ ऐसी और इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। तब तक के लिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।